एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, स्कास्ट कश्मीर की तरफ से एक इम्पॉर्टेंट नोट्स आई है। ये नोट्स क्या है? ये असिस्टेंट कम टाइपिस्ट पोस्ट वालों के लिए है। ठीक है दोस्तों, टाइपिंग टेस्ट के रिलेटेड यहाँ पर एक अपडेट है। कौन से असिस्टेंट कम टाइपिस्ट? जो इन सर्विस वाले बच्चे हैं, इन सर्विस वाले कैंडिडेट जो है असिस्टेंट कम टाइपिस्ट के, उनके बारे में ये इम्पॉर्टेंट अपडेट है। उनके लिए मिनिमम क्वालिफाइंग क्राइटेरिया जो है इन सर्विस असिस्टेंट कम टाइपिस्ट के लिए वो रिड्यूस किया गया है। देखिए अब क्या रखा गया है। नेट स्पीड 25 वर्ड्स पर मिनट विथ एक्यूरेसी 80%। 25 वर्ड्स पर मिनट और एक्यूरेसी आपकी होनी चाहिए 80%। इससे पहले जो है वो रखा गया था 25 वर्ड्स पर मिनट और आपकी एक्यूरेसी जो है वो 90% रखी गई थी। अब वो हटा दी गई है। अब आपकी एक्यूरेसी होनी चाहिए 80% और नेट स्पीड आपकी होनी चाहिए 25 वर्ड्स पर मिनट। 90 अब नहीं है, ये हटा दी गई है। बाकी दोस्तों, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ज़रूर। ये अपडेट जो है इन सर्विस असिस्टेंट कम टाइपिस्ट के लिए है।